अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास एशिया का एक एयर कूलर है। इसके स्विचेस जो हैं वो जल चुके हैं नमी की वजह से, और ये उस वजह से ऑन नहीं हो रहा। तो हम इसके स्विचेस जो हैं वो आज ठीक करेंगे। इनमें बहुत सारी कार्बन जमा हो गई है जिसकी वजह से ये स्विचेस ख़राब हो चुके हैं, तो हम इनको तब्दील कर देंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि जो पहला कनेक्शन मैं कर रहा हूँ स्विच का, वो फ़ैन का स्विच है। दूसरा जो कनेक्शन मैं करूँगा वो वाटर पंप का होगा। तो दोनों की जो तारों की सेटिंग होगी, कनेक्शंस होंगे, वो डिफरेंट होंगे। तो आप ध्यान से देखिएगा इन्हें। मैं इनके ऊपर स्लीव्स भी लगा दूँगा। ये हीट स्लीव्स हैं, ये शॉर्टेज वगैरह से रुकती हैं और इनका ये भी फ़ायदा होता है हमें कि ये थोड़ी बहुत जो है हमें नमी से भी तारों को महफूज रखती हैं। इनको थोड़ी सी हीट आप दें तो ये सिकुड़ जाती हैं।